So after Arrhenius' concept of acid and bases that we discussed, now the next concept for the acid and bases is Bronsted-Lowry concept. Okay. So according to this concept, what is an acid? Acid is any substance that is going to give H positive ion. Okay, acid is any substance that is going to give H positive ion or that is going to donate a proton. Okay, and a base is that substance that is going to accept H positive ion or proton. तो इस concept के according क्या है कि acid जो है वो proton देगा और base जो है वो proton को accept करेगा. Okay? So this is the acid base concept according to the Bronsted-Lowry. For example, if we take the example of HCl, HCl being an acid. I am taking the example of water here. I'll be telling you why we can consider water here also. Okay. And the water here is acting as a base. Okay. Acid and base, they will be in equilibrium with each other. Kyunki ye jo base hai yahan par, okay, that is a weaker one. So acid kya karega? Acid apna ye H positive ion jo hai wo de dega. So acid after giving H positive ion, it will become Cl negative. And base, which is water, water jo hai wo yahi H positive ion le lega. Okay, water, it will be taking this H positive ion and it will be forming a H3O positive solution. Okay, so this is how the acid and base will behave according to this concept. Similarly, we can take the example. एसिटिक एसिड ले लेते हैं या अमोनिया की ले लेते हैं, लेट इट बी, ठीक है, अमोनिया के साथ HCl की एग्जांपल लेते हैं. HCl इज एन एसिड, अमोनिया इज अ बेस. ओके, नाउ देयर इज वन एसिड एंड देयर इज वन बेस, अगेन देयर विल बी अ इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश बिटवीन देम. सो ये एसिड है, इसने अपना एच पॉजिटिव इसको देना है. ओके, so it will become Cl negative. So ammonia NH3 after taking this H, it will form NH4 positive. Okay, so acid ne dena hai, base ne jo hai wo accept karna hai. Now you have to consider one thing here, right? Here the acid and bases, they act as a conjugate pair. The acid and bases, they act as a conjugate pair. कॉन्जुगेट पेयर्स क्या हैं? सी, इफ वी आर हैविंग एन एसिड, जैसे सपोज वी आर हैविंग HCl, दिस एसिड HCl आफ्टर गिविंग अ प्रोटोन, इसने जब अपना प्रोटोन दे दिया, इनिशियली इट वाज एन एसिड, जब इसने ये H पॉजिटिव आयन दे दिया, नाउ इट इज बिहेविंग एज Cl नेगेटिव आयन, दैट इज अ बेस, दैट इज एक्चुअली अ कॉन्जुगेट बेस. Okay, now here Cl negative, it will act as a conjugate base of this acid HCl. Okay, the acid after losing a proton, it gets changes to a base. Aur us base ko hum kaisa base kehte hain? We call that base as a conjugate base. Kyunki us base ne again kya karna hai? Proton accept karna hai aur dobara se acid bana dena hai. To us acid ka hi kya hai? Ye base hai. Theek hai? अगर Cl नेगेटिव को H मिलेगा, H पॉजिटिव आयन मिलेगा, तो अगेन उसने HCl बना देना है. तो ये इसी एसिड का क्या बना है? कॉन्जुगेट बेस बना है. इन द सिमिलर वे दिस अमोनिया, इट इज अ बेस. इस बेस ने क्या किया? आफ्टर एक्सेप्टिंग H पॉजिटिव आयन, नाउ इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू एन एसिड. It gets converted into an acid. ठीक है,
तो ये इस बेस का क्या बन जाएगा, कॉन्जुगेट एसिड बन जाएगा. ओके, तो हर एक बेस का क्या बनता है, देयर इज अ कॉरेस्पॉन्डिंग एसिड जिसको हम क्या कहते हैं, कॉन्जुगेटेड एसिड. तो ये कॉन्जुगेटेड बेस और कॉन्जुगेटेड एसिड जो है ये आपको हमेशा प्रोडक्ट साइड मिलेंगे फॉर द एसिड एंड बेसिस. इज दिस क्लियर? एंड यू हैव टू रिमेम्बर वन थिंग कि अगर आप एसिड या बेस स्ट्रॉन्ग लेते हो तो जो उनके कॉन्जुगेट बेस बनते हैं वो वीक बनते हैं. इफ यू आर टेकिंग अ स्ट्रॉन्ग एसिड देन देयर कॉन्जुगेट बेस विल बी वीक. इफ यू आर टेकिंग अ स्ट्रॉन्ग बेस देन देयर कॉन्जुगेट एसिड विल बी वीक एंड वाइस वर्सा. ठीक है, यानी कि अगर एसिड स्ट्रॉन्ग है तो जो उसका कॉन्जुगेट बनेगा वो वीक बनेगा, और अगर एसिड वीक है तो जो उसका कॉन्जुगेट बनेगा वो स्ट्रॉन्ग बनेगा. ओके, इज दिस क्लियर टिल नाउ? सिमिलरली नाउ द कमिंग टू द नेक्स्ट कंसेप्ट इज अबाउट द एम्फोटेरिक स्पीशीज. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि व्हाई आई एम टेकिंग वाटर हेयर. नाउ देयर आर सम ऑफ द एम्फोटेरिक स्पीशीज. एम्फोटेरिक आपने पहले भी नेम सुना होगा वैसे लोअर क्लासेस में, एम्फोटेरिक स्पीशीज. द स्पीशीज दैट कैन बोथ बिहेव एज एसिड एंड बेस. तो ऐसी स्पीशीज जो दोनों तरह से बिहेव कर जाती है, वो एसिड की तरह भी बिहेव करते हैं और वो बेस की तरह भी बिहेव करते हैं, उनको हम कौन सी स्पीशीज कहते हैं, एम्फोटेरिक स्पीशीज. ओके राइट, तो यहाँ पर वॉटर जो है इट इज एक्टिंग एज एन एम्फोटेरिक स्पीशीज. जैसे मैंने अभी आपको एग्जाम्पल लिख के बताई एच सी एल के साथ. जब वॉटर जो है वो एसिड के साथ है तो वो अपने आप को कैसे एज्यूम करेगा, इट विल एक्ट एज अ बेस. ओके, व्हेन वाटर इज विद सम ऑफ द एसिड इट विल एज्यूम इटसेल्फ एज द बेस. राइट, तो अब यहां पर क्या बन जाएगा आपका, सी एल नेगेटिव एंड हाइड्रोनियम आयन. इन द सिमिलर वे व्हेन वाटर इज प्रेजेंट विद अ बेस, अमोनिया अब यहां पर बेस हो गया है और यहाँ पर H2O जो है वो फिर एसिड का काम करेगा, इट विल वर्क एज एन एसिड नाउ. तो एसिड का क्या काम है, अब एसिड ने तो H पॉजिटिव आयन देना है, तो दैट मींस हियर यू विल बी गेटिंग NH4 पॉजिटिव एंड OH नेगेटिव. ओके, सो यू विल बी गेटिंग NH4 पॉजिटिव एंड OH नेगेटिव. सिमिलरली दिस कंसेप्ट इज ऑल्सो एप्लीकेबल इन केस ऑफ आयन्स. अगर आप आयंस भी ले रहे हो तभी ये कंसेप्ट जो है वो पॉसिबल है फॉर द एसिड एंड बेसिस. ओके, सो फॉर द आयंस लाइक बाइकार्बोनेट आयन ले लेते हैं, इसकी रिएक्शन विद अमोनिया HCO3 2 नेगेटिव की हमने रिएक्शन करनी है, वन नेगेटिव HCO3 1 नेगेटिव की हमने रिएक्शन करनी है विद अमोनिया. तो ये जो है दिस इज अ बेस एंड दिस इज अ एसिड. ओके, तो एसिड ने क्या करना है, एच पॉजिटिव आयन देना है, कॉरेस्पॉन्डिंग इट विल फॉर्म कार्बोनेट आयन CO3 2 नेगेटिव आयन एंड हेयर इट विल फॉर्म NH4 पॉजिटिव. तो ये एसिड है, ये इसका बन गया कॉन्जुगेट बेस. दिस इज बेस, दिस इज अ कॉन्जुगेट एसिड. ओके, इज दिस क्लियर? ठीक है बेटा, तो अगर आपका कोई बेस जो है वो या एसिड जो है वो साथ वाला उसका जो कॉन्सिक्वेंट स्पीशीज है, लाइक इफ योर एसिड इज एक्टिंग एज अ स्ट्रॉन्ग एसिड तो जो आपका बेस है इट विल आल्सो ट्राई टू एक्ट एज अ स्ट्रॉन्गर वन. ओके, अगर आप वीक एसिड ले रहे हो तो कॉरेस्पॉन्डिंग उसके साथ का जो आप बेस लोगे दैट विल आल्सो एक्ट एज अ वीक बेस. राइट, तो स्ट्रॉन्ग है तो दोनों चीजें स्ट्रॉन्ग एक्ट करेंगी, अगर वीक है तो दोनों चीजें जो है वो वीक की तरह ही एक्ट करेंगी. ओके राइट, नाउ देयर इज वन कंपैरिजन. कहते हैं कि ऑल अरेनियस एसिड, ऑल अरेनियस एसिड्स आर ब्रॉन्स्टेड लॉरी एसिड्स. सारे आर्हीनियस एसिड्स, जितने भी आर्हीनियस ने एसिड्स कवर किए हैं वो सारे ब्रॉन्स्टेड लॉरी भी एसिड्स भी हैं. कैसे,
बिकॉज अकॉर्डिंग टू बोथ ऑफ देम एसिड इज वॉट, एसिड ऐसी सब्सटेंस है जो एच पॉजिटिव आयन लिबरेट करेगी, और ये दोनों ने कहा है. ओके, दिस असम्पशन इज करेक्ट अकॉर्डिंग टू बोथ अर्हीनियस एंड ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट, बट ऑल अर्हीनियस बेसिस आर नॉट ब्रॉन्स्टेड बेसिस, बट जितने भी बेसिस हैं अर्हीनियस वाले दे आर नॉट ब्रॉन्स्टेड लॉरी बेसिस. Why? क्योंकि अर्हीनियस के अकॉर्डिंग जो बेसिस हैं वो OH नेगेटिव आयंस देंगे. ओके, ब्रॉन्स्टेड लॉरी के अकॉर्डिंग जो बेसिस हैं वो H पॉजिटिव आयन एक्सेप्ट करेंगे. तो यहां पर जो बेसिस का कंसेप्ट है वो चेंज हो गया है, राइट? जो बेसिस का कंसेप्ट है वो चेंज हो गया है. दो द कंसेप्ट ऑफ एसिड इज कॉमन फॉर बोथ, दोनों के अकॉर्डिंग एसिड ने H पॉजिटिव आयन देना है, बट अर्हीनियस बेसिस ने OH नेगेटिव आयंस देने हैं और ब्रॉन्स्टेड लॉरी के बेसिस ने H पॉजिटिव आयन एक्सेप्ट करने. ओके, नाउ अ क्विक क्वेश्चन फॉर यू, इफ यू वांट टू फाइंड आउट द कॉन्जुगेट बेस फॉर द स्पीशीज, लिखिए, क्योंकि 1-1 मार्क में आपको ये पूछ सकते हैं व्हाट आर द कॉन्जुगेट एसिड एंड बेसिस. तो बताओ मुझे HSO4 नेगेटिव का कॉन्जुगेट बेस बताओ, व्हाट इज द कॉन्जुगेट बेस ऑफ HSO4 नेगेटिव. कॉन्जुगेट बेस कैसे बना होगा बेटा, HSO4 नेगेटिव का कॉन्जुगेट बेस बताओ, HSO4 कैसे बना होगा. यस, ये आपको एसिड गिवन है, दैट मींस HSO4 नेगेटिव इज एन एसिड गिवन टू यू. अगर आपने उसका कॉन्जुगेट बेस बनाना है तो इस एसिड में से H पॉजिटिव आयन रिमूव कर दो, सो यू विल बी लेफ्ट विद SO4 2 नेगेटिव. ऐसे ही होगा कि नहीं? ठीक है बेटा, is this right? If you want to find the conjugate base, that means the given substance is acid. Similarly, iska batao, iska apne conjugate acid batana hai. You have to tell, nahi, iska bhi conjugate base hi batana hai. You have to tell the conjugate base of this. Bataiye. Tell the conjugate base of this. Again, ये acid है, इसने क्या कर देना है, एक H positive ion remove कर देना है. हाँ जी, give the answer of this. H positive निकाल लो, क्या बचेगा, CH3NH2. Very good. CH3NH2. Okay, in the similar way, HPO42 negative का conjugate acid लिखिए. Write down the conjugate acid of HPO4 negative. यानी कि ये base है अब इस point पे. This is a base now. Base क्या करेगा? In order to get converted into conjugate acid, so it is going to accept H positive. हाँ जी बोलिए बेटा. What is the conjugate acid of HPO42 negative? So that is H2PO4 negative. यहाँ पर आपने एक हाइड्रोजन H positive add करवाना है. Okay, that will going to give you H2PO4. One positive and two negative, that will left a charge of one negative. Okay, so these can be 1-1 mark question for you. तो ये आपके 1-1 मार्क क्वेश्चन हो सकते हैं, कॉन्जुगेट एसिड और कॉन्जुगेट बेस के पेयर लिखो. ओके, नेगेटिव भी आएगा क्योंकि हमने 1 पॉजिटिव ऐड किया है, तो 2 नेगेटिव प्लस 1 पॉजिटिव दे आर गोइंग टू गिव यू -1. ठीक है, तो यहाँ पे माइनस भी आएगा.
In the similar way, write for HS negative. HS negative के लिए लिखिए अब. Write the conjugate acid, यानी कि अभी भी ये base है. If this is base, इसका conjugate acid क्या होगा? Yes. Conjugate acid. हाँ जी बेटा, एच एस नेगेटिव का क्या होगा कॉन्जुगेट एसिड? इतना टाइम एच टू एस. वेरी गुड. ओके, सो व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ दिस कंसेप्ट? इस कंसेप्ट ने सबसे पहले तो वाटर जो था एज अ सॉल्वेंट, उसकी जो पॉसिबिलिटी थी वो एलिमिनेट की. ओके, यहाँ पर हमने कहीं पर भी वाटर की बात नहीं की जो आर्हेनियस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग था. Okay, so we didn't use any of the solvent here for this process. Secondly, is concept ne, okay, this concept has taken into ions also. Isne ions ko bhi consider kiya hai. Jaise maine wo example batai hai aapko HCO3 negative ki. Okay, the bicarbonate ion. This concept has taken into account the ions also. Thirdly, ye concept jo tha, उसने अमोनिया का भी बताया है, राइट, दैट हाउ अमोनिया इज अ बेस. जो लास्ट टाइम हमने कहा था, कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, ओके, अमोनिया, ये इन चीजों को एसिड बेसिस कैसे हम कह रहे हैं. सो दिस हैज एक्सप्लेन्ड द कंसेप्ट ऑफ अमोनिया आल्सो, कि अमोनिया जो है वो बेस कैसे है. अमोनिया है, HCl है, ओके. तो उनके अकॉर्डिंग उसने ये सारी चीजें कवर की है. दीज वर द एडवांटेजेस ऑफ दिस कंसेप्ट. नाउ व्हाट आर द लिमिटेशंस? अगेन, the very first limitation of this process or this concept is it has not explained the acidic nature of AlCl3 BF3. अगर आपने bonding का chapter आपके दिमाग में हो अभी भी, तो AlCl3 BF3 हमने वहां पे किए थे. they were actually electron deficient species, BF3 BCl3, okay, and this has not also explained the reaction of calcium oxide with sulfur trioxide. अब इस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग क्या है कि एसिड ने एच पॉजिटिव देना है, बेस ने एच पॉजिटिव लेना है. तो यहां पर ना ही एसिड के पास एच पॉजिटिव है, ना ही बेस ने कोई एच पॉजिटिव लिया है, बट स्टिल दिस रिएक्शन इज पॉसिबल वेयर दिस इज बेस and this is acid. तो यहाँ पर तो कोई H positive ion का transfer नहीं हुआ, फिर भी calcium sulfate जो है वो बनता है. Okay, so these were the two limitations of this concept. Now, in order to remove these limitations, we will be moving to the next concept, that is the Lewis concept. नेक्स्ट कंसेप्ट इज लुइस कंसेप्ट ऑफ एसिड एंड बेसिस. ओके, तो मैंने, आपने केमिकल बॉन्डिंग के चैप्टर में पढ़ा ही होगा. ओके, तो दे आर एक्चुअली इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज. सो इसी से ही हमने आगे जो जनरलाइजेशंस ड्रॉ की हैं. अब लुइस के अकॉर्डिंग एसिड क्या है? लुइस के अकॉर्डिंग एसिड जो है वो ऐसा सब्सटेंस है जिसके पास इलेक्ट्रॉन्स नहीं है. इट इज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज. So that's why it accepts a pair of electron. Now this is very very important thing. ये हमेशा electron का pair accept करेगा. Okay, it is always going to accept a pair. यानी कि 2, 4, 6, 8 even number of electrons जो हैं वो हमेशा accept करेगा. और आपको पता है जब भी even number of electron की बात होती है, वी आर एक्चुअली एसोसिएटेड विद द कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्मेशन. तो यानी कि जो दोनों इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक जने से आ रहे हैं, राइट, हियर द बेस विल बी गिविंग देम, सो द बॉन्ड फॉर्मेशन विल बी द कोऑर्डिनेट बॉन्ड इटसेल्फ.
ओके तो एसिड और बेसिस में हम सिंपल बॉन्ड की बात नहीं करेंगे, हियर द कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स विल बी फॉर्म्ड. ओके व्हाट इज बेस अकॉर्डिंग टू दिस मॉडल? नाउ एसिड इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज है, तो बेस क्या होगा? इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज होगी एंड इट विल गिव पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. तो यानी कि आपका जो बेस है इट विल एक्ट एज अ न्यूक्लियोफाइल और आपका जो एसिड है इट विल एक्ट एज एन इलेक्ट्रोफाइल. ओके तो इसको हम कैसे देखेंगे इस कंसेप्ट को? मेरे पास एसिड है और बेस है, इस बेस के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स हैं जो इसने एसिड को दिए हैं एंड कॉरेस्पॉन्डिंग देयर इज कोऑर्डिनेट बॉन्ड दैट इज फॉर्म्ड बिटवीन द बी एंड ए. ओके तो दिस इज लुईस एसिड, दिस इज लुईस बेस एंड अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड इज फॉर्म्ड बिटवीन बोथ ऑफ देम. ओके अब कौन कौन सी चीजें जो है वो लुईस एसिड बन सकती हैं और कौन कौन सी चीजें जो है वो लुईस बेस बनेंगी? अब एसिड है, ठीक है, उसके पास इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, राइट, इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, तो किस किस टाइप के जो आपके लुईस एसिड हैं वो बन सकते हैं? यस, आइदर दे आर हैविंग इनकम्प्लीट ऑक्टेट, जैसे हमने एग्जाम्पल ली है BF3 की, BCl3 की, AlCl3, they all are having incomplete octet, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कम है इनके पास, so that's why they are acting as the Lewis acids. या हम इसमें cations ले सकते हैं, simple cations हैं आपके, और we can take simple cations, जैसे Na positive है, K positive है, Mg2 positive. So we can take into account simple cations, okay, that is going to accept the electrons. या हम इसमें वो वाले orbitals लेंगे या वो वाले molecules लेंगे जिनके d orbitals vacant हैं. कोई खाली orbitals पड़े हैं, okay, और उनमें जो है वो easily transfer करवा सकते हैं electrons. So all these species they will be behaving as a Lewis acids, right? Or either we can talk about the atoms or the compounds in which multiple bond formation is there. जैसे कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें, कार्बन डाइऑक्साइड में मल्टीपल बॉन्ड है और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का भी डिफरेंस है ऑक्सीजन और कार्बन का. तो ऑक्सीजन जो है वो ये बॉन्ड पेयर अपनी तरफ खींच सकता है जिसके कारण कार्बन के ऊपर जो है वो पॉजिटिव चार्ज आ सकता है. नाउ कार्बन बिकम्स लुईस एसिड इन दिस कंसेप्ट. ओके तो ये चीजें जो है वो आपकी लुईस एसिड की तरह बिहेव कर सकती हैं, आइदर उनका ऑक्टेट इनकम्प्लीट हो, कैटायंस हैं, डी ऑर्बिटल्स वाले वेकेंट डी ऑर्बिटल्स, कुछ कंपाउंड होते हैं जिनके डी ऑर्बिटल्स जो है वो खाली हैं, एस और पी फिल हैं, ठीक है, डी ऑर्बिटल्स खाली हैं, तो वो भी जो है वो लुईस एसिड की तरह काम कर सकते हैं. और आइदर द कंपाउंड्स दैट आर हैविंग द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस दैट आर जॉइंट बाय मल्टीपल बॉन्ड, जिसमें इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जो है वो सारे बॉन्ड पेयर अपनी तरफ खींच लेगा और दूसरे के ऊपर क्या कौन सा चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा. ओके नाउ कमिंग टू द बेस, कौन कौन सी चीजें जो है वो बेस की तरह काम कर सकती हैं? So the things that are having lone pair of electrons, जैसे water है H2O, ammonia है NH3, okay, जिनके ऊपर क्या हो? Lone pair of electrons है, they will be acting as the base. RNH2, ammonia है, water है, alcohols हैं, ठीक है, amines हैं, तो ये सारी चीजें जो है वो base की तरह काम करेंगी. और द नेगेटिवली चार्ज्ड स्पीशीज, जितनी भी आपकी नेगेटिवली चार्ज्ड स्पीशीज हैं ये सारी भी जो है वो लुईस बेस की तरह काम कर सकती हैं. OH नेगेटिव है, CN नेगेटिव है, ओके, दे ऑल कैन एक्ट एज द लुईस बेस. इज दिस क्लियर बेटा? सो दिस इज अकॉर्डिंग टू द लुईस एसिड बेस मॉडल. Okay, that we have defined the concept of acid and bases so far.
तो लुइस का ही कंसेप्ट जो है वो मेनली अब चलता है। आप बॉन्डिंग भी पढ़ के आए हो केमिकल बॉन्डिंग, तो उसमें भी बहुत हद तक हमने लुइस एसिड बेसिस की ही बात की है। ओके, NH4 पॉजिटिव बनाया था अमोनिया के साथ, H पॉजिटिव आयन, तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड ही फॉर्म्ड होता है इनमें। ओके, तो जो लिमिटेशन थी ब्रॉन्स्टेड लॉरी के कंसेप्ट की कि कैल्शियम ऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड जो है वो कैसे बनते हैं, सो दीज आर ऑल्सो अकॉर्डिंग टू द लुइस कंसेप्ट। अब यहाँ पर ये लुइस एसिड है और ये जो है वो लुइस बेस है, ठीक है। ऑक्सीजन जो है वो यहाँ पर लुइस बेस की तरह काम करेगा, फिर ये दोनों कंबाइन कर जाएंगे। ओके, दिस ऑक्सीजन इट विल बी प्रोवाइडिंग इट्स इलेक्ट्रॉन टू दिस लुइस एसिड, सो कॉरेस्पॉन्डिंग इट विल लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ कैल्शियम सल्फेट। ओके, सो दिस इज हाउ द कैल्शियम सल्फेट विल बी फॉर्म्ड, राइट। अब इसकी भी कुछ लिमिटेशन है, बट दे आर नॉट एक्चुअली लाइक द अदर टू कंसेप्ट। दिस इज द जर्नलाइज्ड और यू कैन से द एक्सेप्टेड मॉडल ऑफ एसिड एंड बेसिस, बट स्टिल इट सफर सम ऑफ द लिमिटेशन। अब इसने जनरल जो हमारे एसिड बेसिस थे उनको काउंट नहीं किया, लाइक HCl सल्फ्यूरिक एसिड है, HNO3 है, जो बिल्कुल फर्स्ट कंसेप्ट ने स्टार्टेड किए थे, या बिल्कुल जो फर्स्ट कंसेप्ट ने कंसिडर किए थे, बट इसने वो सिंपल से एसिड जो है वो कंसिडर नहीं किए। HCl हो गया, ठीक है, नाइट्रिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड। एंड द सेकेंड मेन लिमिटेशन दैट दिस मॉडल सफर्स इज अबाउट द कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्मेशन, जिसकी बात हमने यहाँ पे की है। हम ये कह रहे हैं कि यहाँ पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है, बट द कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्मेशन इट रिक्वायर सम ऑफ द टाइम, ठीक है। एक बॉन्ड है, देखो आप खुद देखो, एक स्पीशीज ने देने हैं इलेक्ट्रॉन, एक स्पीशीज ने एक्सेप्ट करने हैं, सो दे नीड सम टाइम फॉर द यू कैन से द एक्सचेंज ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स, राइट। और कॉरेस्पॉन्डिंग अगर हम एसिड बेस रिएक्शंस की बात करें, कोऑर्डिनेट बॉन्ड में जो इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज होता है, ओके, दैट इज बिट स्लो, बट अगर हम एसिड बेस रिएक्शंस की बात करें दे आर वेरी क्विक, ठीक है। जैसे ही आप उनको मिक्स करते हो एसिड और बेस को, द रिएक्शन इज वेरी वेरी फास्ट और द रिएक्शन रेट इज वेरी वेरी क्विक, ठीक है। तो यहाँ पर जो थी वो दोनों चीजें ऑपोजिट हो गई कि अगर उनके बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है एसिड और बेसिस में लुइस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग, तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो है इट टेक्स टाइम फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द कोऑर्डिनेट बॉन्ड, बट जो एसिड बेस की रिएक्शंस होती हैं दे आर वेरी वेरी क्विक, दे आर वेरी वेरी फास्ट। ओके, तो ये दोनों पॉइंट जो थे वो एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्टरी हो गए। ओके, सो दीज आर द लिमिटेशंस ऑफ द ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट। और यहाँ पर हम रिलेशन में भी नहीं बात कर सकते हैं अबाउट द रिलेटिव स्ट्रेंथ ऑफ एसिड एंड बेसिस, कौन ज्यादा स्ट्रांग है कौन ज्यादा वीक है, तो उसकी बात भी हमने यहाँ पर नहीं की। हमने सिंपली ये कहा कि एसिड है बेस है दोनों कंबाइन कर रहे हैं। ओके, बट आइदर दे आर गिविंग यू द कंसेप्ट ऑफ लाइक वीक है, कोई चीज वीक है, वीक एसिड है या वीक बेस है, तो हम वो कैसे देखेंगे। जैसे हमने लास्ट टाइम कॉन्जुगेट पेयर में भी बात की कि वो उसका कॉन्जुगेट पेयर जो बनाएगा वो वीक बनाएगा, उसका कॉन्जुगेट पेयर स्ट्रांग बनाएगा, बट यहाँ पर हमने ऐसी कोई बात ही नहीं की है। ओके, अबाउट द स्ट्रांग एंड द वीक कंसेप्ट ऑफ एसिड एंड बेसिस, राइट, क्लियर टिल नाउ। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक। So the next topic is ionic product of water. Ionic product of water, like I told you, water it can behave both as acid and bases like the amphoteric species. Okay, but if you talk about the pure water, that is a weak electrolyte. Okay. प्योर वाटर जो है वो वीक इलेक्ट्रोलाइट की तरह काम करता है और वो सेल्फ आयनाइज हो जाता है, इट अंडरगोज सेल्फ आयनाइजेशन और सेल्फ डिसोसिएशन अपने आप। ओके, सो इफ आई हैव टेकन द टू वाटर मॉलिक्यूल्स, राइट, सो देयर आयनाइजेशन और देयर डिसोसिएशन, सेल्फ आयनाइजेशन और सेल्फ डिसोसिएशन इनटू अ वीक पेयर, ओके, दैट इज गोइंग टू गिव यू H3O पॉजिटिव एंड OH नेगेटिव, यही देगा आपको।
ओके, एच पॉजिटिव आयन दे दिया है एक ने और दूसरे ने एच पॉजिटिव आयन एक्सेप्ट कर लिया है. रेस्ट वी विल कंटिन्यू टुमारो.